हाय दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बचाऊ रेलवे स्टेशन को ऊपर से देखने वाले हैं, ब्रिज से। ऊपर का व्यू हम आपको दिखाते हैं। ऊपर से कितना सुंदर बचाऊ स्टेशन दिखता है। जब मेरे साथ थी वो, मेरी खास थी वो, मेरी शुगर मेरा नशा मेरी घास थी वो। मनाली मनाली कव्वाली कव्वाली वो। जब मेरे साथ थी वो, मेरी खास थी वो, मेरी शुगर मेरा नशा मेरी घास थी वो। मनाली मनाली कव्वाली कव्वाली वो।